ये मुझको इसकी आ रही है। ये मैं लाइव रिकॉर्ड कर रही हूँ और लाइव ही पूरा रखूँगी मैं कि मैं अपनी हिचकियों को कैसे रोकती हूँ विद इन मिनट। ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपको जब आपको हिचकी आ रही हो तो आपको कुछ नहीं करना है। आपको सांस मैं करके दिखा रही हूँ, वैसे वैसे कर लेंगे। ठीक है, सी सी गायब हो गई। अब मुझे हिचकी नहीं आ रही है। मिरेकल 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 मैं सो के उठी थी और मुझे हिचकियाँ शुरू हो गई थी, तो मैंने सोचा कल से सोचा था कि अगर मुझे हिचकियाँ आई तो मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करूँगी, ये बहुत सारे लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। और मुझे अभी सो के मैं उठी हूँ और मुझको हिचकियाँ चलने लगी और मैं आपके सामने लाइव रिकॉर्ड किया। मैंने 3 बार सांस भरी और उसको आपको ग्लब कर जाना, मतलब नीलना है उसको। किसी तरीके से होता है ना, जब अपन पानी को पीते हैं उस तरीके से सांस भरना है मुंह में थोड़ी देर और फिर उसको ऐसे ग्लब कर जाओ। और देखो मुझको हिचकी नहीं आ रही। क्या बात है सर, क्या मैंने ये बात है लाइव सर, रिकॉर्ड क्या किया बात, है। ये बात है। अरे सर क्या बात है।